अगर आप भी मेरी तरह गलती कर रहे हैं और फ्रिज में पॉलीथीन में ही वेजिटेबल्स रख देते हैं या फिर प्रॉपर आपके पास स्टोरेज नहीं है, तो बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल्स के मैंने मीशो से जो है फ्रिज ऑर्गेनाइजर परचेज किए हैं। फ्रिज आप चाहे छोटी हो चाहे बड़ी हो, इनमें से कोई ना कोई तो आपको पसंद आ ही जाएगा। तो सबसे पहले 9 ग्रिड वाला ले सकते हो। इसमें बेसिकली वही वाली वेजिटेबल्स रखनी है जो कि छोटी है साइज में, या फिर आप प्री प्रिपरेशन करना चाहते हो। नेक्स्ट आप ये 2 सेक्शन वाला ले सकते हो। इसमें थोड़ी बड़े साइज की सब्जियां आ जाएंगी और इनमें प्रॉपर ऐसे बास्केट दी हुई है। तो अगर आपको वॉश करके भी रखनी है ना, तो आप इसी में वॉश करके भी रख सकते हैं। पानी पूरा जो है इन जालियों से नीचे चला जाएगा। ये तो मैंने 4 ही ऑप्शन दिखाया, लेकिन और भी बहुत सारी वेराइटीज के फ्रिज ऑर्गेनाइजर्स आपको मिल जाएंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो और ये प्रोडक्ट चाहिए हो तो कम्युनिटी पोस्ट चेक कर लेना, लिंक वहीं मिलेंगे।